हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज द सेकेंड क्लास फॉर योर इलेक्ट्रोस्टैटिक क्लास टू। इन प्रीवियस क्लास वी डिस्कस अबाउट द चार्ज एंड द चार्ज बॉडी एंड द प्रॉब्लम हो जी। इन द प्रीवियस क्लास वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द चार्ज एंड द चार्ज बॉडी। हियर the charge is nothing but it is the intrinsic property of the fundamental particles of a matter, due to which the matter can exist, but the matter can source but produces both electric and magnetic effect. Clear? Then there are two types of charges, one is the positive and another is the negative charge. Then charged body. Clear? The charged body is nothing but that the charging of a body, but the body is says to be charged, kemin janiba, that depends upon the relative number of electrons with respect to the number of protons. If the number of electrons is equal to the number of proton, then the body is says to be neutral. If the number of electrons more than that of the proton, the body is negatively charged. If the number of electron is less than that of the proton, then it is positively charged. Clear? So, as you know, what is the relation of mass and charge? Mass and charge relation. Clear? The mass and charge relation. The mass and charge relation. What is the mass and charge relation? So how the charge and mass are related? Prathan Dekhiwan. The charge cannot exist without mass. Clear? The charge cannot exist without mass. First point L. Charge cannot exist without मास। बिना मास रे चार्ज के बे संभव न हो। द चार्ज कैन नॉट एग्जिस्ट विदाउट मास। क्लियर? द चार्ज कैन नॉट एग्जिस्ट विदाउट मास। सेकंड थिंग इज दैट मास कैन एग्जिस्ट, बता देखो, द चार्ज कैन नॉट एग्जिस्ट विदाउट मास। कैन यू गिव मी एनी एग्जांपल? चार्ज कैन नॉट एग्जिस्ट विदाउट मास। बिना मास रे चार्ज रही परिवो नहीं। पर मैं एग्जांपल जो दिया देखियो है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन एटसेट्रा, दीज आर द चार्ज बॉडी एंड दे हैव आल्सो मास, दीज आर द चार्ज पार्टिकल। नेक्स्ट, द चार्ज कैन एग्जिस्ट विदाउट मास, सॉरी मास कैन एग्जिस्ट, मास कैन एग्जिस्ट, the mass can exist without charge. Without charge. Clear? Charge cannot exist without mass. Mass bina charge sambhav na ho. Kintu mass can exist without charge. Kintu mass kon kari paribo bina charge rahi paribo. Kemti example hala, that is your neutron. Neutron. It has no charge, but it has mass. The mass can exist without charge. Clear? Next, another thing, that something is there which has no charge, no mass. Hello? Hello? Which has no mass and no charge. Can you tell me? Hello? Which has no mass, no charge. That is photon, radiation. Photon. Example, I will give you a photon by radiations. Clear? They have no mass, they have no charge. They are the radiations. Photon or radiations. Clear? Next. How about the exam? Suppose a neutral body. Neutral body means number of electrons and protons are same. तो जो दिया हमें neutral body को कौन करीबा? Charged करीबा. What kind of charge? Either positive
or negative. How? By increasing or decreasing. जब हम इंक्रीज करिवा इलेक्ट्रॉन देन इट बिकम्स नेगेटिव जब डिक्रीज करिवा इलेक्ट्रॉन देन बिकम्स पॉजिटिव क्लियर तो जब हम इंक्रीज करिवा इलेक्ट्रॉन इंक्रीज ऑफ इलेक्ट्रॉन मींस एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन और डिक्रीज ऑफ इलेक्ट्रॉन मींस रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रथम कहली इलेक्ट्रॉन चार्ज अछि इलेक्ट्रॉन मास अछि तो जदी गुटे न्यूट्रल बॉडी रु हममे इलेक्ट्रॉन बाहर करि नबा तले कोन होबो The body, the neutral body is positively charged and what about its mass decreases because there is a removal of the electrons. Clear? When a neutral body is positively charged its mass slightly decreases hala if a neutral body is positively charged hala its mass slightly decreases because there is a removal of the electron next another is that if the neutral body is negatively charged যদি আমি দেখিবা নিউট্রাল বডি কো আমি নেগেটিভ চার্জ করিবা নেক্সট ইফ দ ওয়েন দ নিউট্রাল বডি ইজ নেগেটিভলি চার্জড ওয়েন দ নিউট্রাল বডি ইজ নেগেটিভলি চার্জড ওয়েন দ নিউট্রাল বডি ইজ negatively charged so when the neutral body is negatively charged what happens now its mass however increase slightly increases clear negatively charged ele kon hobo increase karibo aw positively charged ele decrease karibo kai jan pela कारण नेगेटिव कले एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जब इलेक्ट्रॉन हैज सम मास तो कण बडी इंक्रीज करिवो एवं जेहेतु रिमूवल ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिव चार्ज एंड चार्ज पोजेस सम मास सॉरी इलेक्ट्रॉन पोजेस सम मास तो कण हो स्लाइटली ऑलवेज रिमेंबर दैट स्लाइटली बिकॉज़ इलेक्ट्रॉन्स आर वेरी लाइटर पार्टिकल्स तो सेट फॉर लाइक स्लाइटली इंक्रीज स्लाइटली डिक्रीज हैला So this is the charge mass relation. Next that you are तल जति गुटे बॉडी को हमें कोन करे पर चाहिबा सपोज गुटे न्यूट्रल बॉडी हमें कोन करे चाहौ छे ताको हमें चार्ज करे चाहौ छे आइदर द पॉजिटिवली चार्ज और नेगेटिवली चार्ज दैट मींस आइदर एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और नेगेस रिमूवल ऑफ द इलेक्ट्रॉन तले केमिति आमे एडिशन करिवा केमिति रिमूव करिवा दैट इज नोन एज द मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन वी कैन कॉल से चार्जिंग हला द मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन व्हाट आर द डिफरेंट वेज A body can be a neutral body can be charged. Hello. So the method of electrification. Hello. So there are three methods, three ways. Hello. To charge a neutral body. Hello. To charge a neutral body. There are three ways. to charge a neutral body gote body ko charge kare phale am kon darkar ame tini ta upay kar pariba hala gote neutral body ko ame di charge kare chaiba whether positive ho ki negative ho tal we have to adopt we have to follow three ways kon se ways ek rela by friction du rela by conduction
तीन रह लें बाय इंडक्शन. दीज आर द थ्री वेज, थ्री मेथड्स ऑफ इलेक्ट्रिफिकेशन बा चार्जिंग ऑफ ए न्यूट्रल बॉडी. क्लियर? गोटे न्यूट्रल बॉडी अच्छी आम चार्ज करवा इन दिस थ्री डिफरेंट वेज बा थ्री डिफरेंट मेथड्स. वन इज बाय फ्रिक्शन, वन इज बाय कंडक्शन, वन इज बाय इंडक्शन. क्लियर? नेक्स्ट अभी भी देखिए वन बाय वन डिस्कशन करवा. प्रथम देखिए बाय फ्रिक्शन, बाय फ्रिक्शन. क्लियर? द चार्जिंग बाय फ्रिक्शन हाउ कैन आई चार्ज ए अनचार्ज बॉडी बाय फ्रिक्शन. हमें फ्रिक्शन द्वारा कौन करवा गोटे न्यूट्रल बॉडी अनचार्ज बॉडी अच्छी आम चार्जिंग करवा है बाय फ्रिक्शन. कौन ना इट इज ए प्रोसेस, इट इज ए प्रोसेस इन व्हिच gets charged by rubbing one over the another surface. Here by rubbing one over the another surface, one over the another surface. It is a process in which two uncharged body, how many number uncharged body? Data uncharged body nava ba neutral body nava taku nei ka me kon kariba rubbing kariba one over the another surface hala to e jo method of karna jae by friction rubbing mane ka what if one upre ghasiba means friction hala when a uncharged body is rubbed over the another uncharged body then they get charged both the bodies get charged. You remember that here the two bodies are insulator not the conducting body hala tala bartan me kon dekhiba tala it is a process in which two uncharged body gets charged by rubbing one over the another surface. तले गोटे बॉडी को जेतला अन्य गोटे बॉडी ऊपर घसले सपोज दिस इज अ बॉडी ए, यस दिस इज द बॉडी एंड दिस इज द अनदर बॉडी बी. तले इफ वी रब बी ओवर ए अबे दिस बी घसलाई बॉडी बारे कोन हो तले बोथ द बॉडीज गेट चार्ज. प्रथम देखा जदी बोथ द बॉडी चार्ज हला तो व्हाई दे गेट चार्ज एवं जदी चार्ज हला तो व्हाट काइंड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डेवलप्ड. प्रथम रहला व्हाई दे गेट चार्ज्ड, सेकंड रहला व्हाट काइंड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आर डेवलप्ड इन बोथ ए एंड बी. क्लियर? तले बर्तन देखिबा त काही की चार्ज हला ये दीटा तो अनचार्ज बॉडी असे ना अनचार्ज बॉडी और अटे मीन बाय अनचार्ज बॉडी न्यूट्रल बॉडी मींस ए हैज नंबर ऑफ प्रोटॉन्स एंड सेम नंबर ऑफ प्रोटॉन न्यूट्रल इलेक्ट्रॉन्स. बी ने जतिक प्रोटॉन सतिक इलेक्ट्रॉन, ए रे जतिक प्रोटॉन सतिक इलेक्ट्रॉन. दैट मींस ए एंड बी बोथ आर इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल. क्लियर? एबे हम कोन करिवा रबिंग करिवा घसिवा घसले कोन हो तो व्हेन ए बॉडी रब ओवर द अनदर बॉडी तो कोन हो रे जते हम गोटे बॉडी ऊपर आ गोटे बॉडी को घसुचे वी डू सम वर्क अगेंस्ट द फ्रिक्शन, वी डू सम वर्क अगेंस्ट द फ्रिक्शन. An external agent does some work. तले जो कार्य है ला, ऐसे कार्यों पे कौन हो? जे कार्य करे, तार एनर्जी लॉस हुए. क्लियर? तल जितने बड़े अम्मे by an external agent B को A ऊपर एक घसुची, सत्ते बड़े कौन है ला? The external agent does some work and loses the energy, but energy can neither be created nor be destroyed.
इट ओनली ट्रांसफर फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म तो लेठी जो एक्सटर्नल एजेंट किछि कैप्चर कला एवं कैप्चर करिया द्वारा तार जति के एनर्जी लॉस हला दैट लॉस ऑफ एनर्जी कन्वर्ट इनटू अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी हला तो लेठी तार घसीबा पर रे कोन हला जो एनर्जी लॉस हला का एक्सटर्नल एजेंट रो से एनर्जी के पाइला इलेक्ट्रॉन पाइला इन द फॉर्म ऑफ हीट जोटी रॉबिंग हो जेडी कोन हो जे कि समय हीट हे जाउ छी हीट इज नथिंग बट इट इज अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी तल हीट आसला कोटू एनर्जी कोठ आसला ना इट इज कन्वर्ट फ्रॉम अदर फॉर्म ऑफ एनर्जी तल एक्सटर्नल एजेंट जो कैप्चर करे छी से कार्य द्वारा जो एनर्जी लॉस है छी दैट लॉस ऑफ एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू द हीट एंड हीट इज ए फॉर्म ऑफ एनर्जी तल जते बेले सरफेस रे किछि हीट सृष्टि हला सेते कोन हला सरफेस रे थिवा इलेक्ट्रॉन्स गेट्स एनर्जी सरफेस रे थिवा इलेक्ट्रॉन गुडी को कोन पाइले एनर्जी पाइले एवं जते बेले से माने एनर्जी पाइले तले कोन हबो ए सम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जंप फ्रॉम ए टू बी ट्रांसफर फ्रॉम ए टू बी देखो देयर इज अ चेंज इन इलेक्ट्रॉन संख्या देन सो दे गेट्स चार्ज्ड अर्थात सपोज ड्यूरिंग द रबिंग ड्यूरिंग द फ्रिक्शन माने करो हला ए टू इलेक्ट्रॉन ए इलेक्ट्रॉन कोन कला ट्रांसफर हे गला बी को तले इलेक्ट्रॉन के लूज कला ए लूज कला जे थ्रे इलेक्ट्रॉन लॉस ऑफ अस हैव अ पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन गेन के कला ना बी कला जो थ्रे इलेक्ट्रॉन गेन हबो से जीव नेगेटिव चार्ज तो ए बिकम्स पॉजिटिव चार्ज देन बी बिकम्स नेगेटिव चार्ज क्लियर तले ड्यूरिंग द फ्रिक्शन बा बाय फ्रिक्शन टू अनचार्ज बॉडी गेट्स चार्ज बाय ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हला तले ठीक कोन लिखवा टू अनचार्ज बॉडीज हला गेट चार्ज ड्यू टू द ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन यस transfer of electrons from one to another clear tale gote body ru anya gote body ko electron transfer he gala tenu the gets the charge ebe ami kahiba tale a kon hobo a b kon hobo a body that loses the electron becomes positive charge a body that loses the electron a body that loses the electron becomes positively charged a body that loses the electrons becomes positively charged and the another ion body gets the electrons and the another that gains the electrons that gains the electrons become negatively charged clear tale je della se gala positively charged je nalla se ala negative charged tale ke kon janile tale both the uncharged bodies get charged hala and the empty uncharged body kon is ho charge is ho and kon charge ho equal and opposite kan je della se ala positive je nalla se ala negative hala तले ए बॉडी जदि 5 टी इलेक्ट्रॉन कमिला बी रे 5 टी इलेक्ट्रॉन कोन हला एक्सेस हला त जति की कमिबो सति की बढीबो त बोथ द बॉडीज द चार्ज ऑन बोथ द बॉडीज आर इक्वल एंड ऑपोजिट द चार्ज ऑन बोथ द बॉडीज द चार्ज ऑन बोथ द बॉडीज आर इक्वल
एंड ऑपोजिट इक्वल एंड ऑपोजिट हला उभय बॉडी रे चार्ज कण समान एवं ऑपोजिट चार्ज हो तले गोटे पॉजिटिव हेले आउ गोटे सत्य के परिमाण रे नेगेटिव हो कारण जने जति के इलेक्ट्रॉन लूज करू छे आउ जने मध्ये सत्य के इलेक्ट्रॉन गेन करियो तो नेक्स्ट हम देखो यदि बोथ द बॉडीज आर इक्वल एंड ऑपोजिट बोथ द बॉडीज तले कण बेटी वी नो दैट आमी तले प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज पढिबा सेतले जानिबा दैट इज ए चार्ज प्रॉपर्टी ऑफ चार्ज Like charges repel and unlike charges attracts. हैला? Like charges repel means समो चार्ज विकर्षण विषम चार्ज आकर्षण. Like charges repel, unlike charges attract. तो ये ठीक कौन है इगला? तो both the bodies are charged. प्रथमे थिला uncharged. एबे after rubbing घसी साइला परे तले कौन है इगला? Both are charged body. इधर both are charged body and opposite. तले कौन हुआ? तले by friction, but after friction, the two uncharged body attracts to each other, हैला? तले after friction, the two uncharged body, जो दीटा uncharged body थिला, two uncharged bodies, clear? अनि इनिशियली जो दिला अनचार्ज बॉडी थिला आफ्टर फ्रिक्शन टू अनचार्ज बॉडीज कोण हो अट्रैक्ट्स अट्रैक्ट हैला कोण करिवे अट्रैक्ट करिवे काहेकि ना सेवानक देह रे ऑपोजिट चार्ज डेवलप हैला तेनो ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट तो से दिला कोण करिवे परस्पर को अट्रैक्शन करिवे क्लियर तो देखसन देखिवा बडी कोण कहली जत्ते बेले गोटे बॉडी को आमे अन्नोटे बॉडी ऊपर घसु छे से तोरे कोण हो छे देयर इज ए ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन एवं इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होबा जुरो जुगो दीटा बॉडी कणेला चार्ज हेला तले एबे क्वेश्चन आसीबो आमे जे त ए को बी धेरे घसिले से त ए रु बी को इलेक्ट्रॉन जिबो ना बी रु ए को इलेक्ट्रॉन आसीबो कोठो कोठो इलेक्ट्रॉन जिबो A रू B को जीपो ना B रू A को जीपो। The transfer of electron depends upon the nature of material, the direction of the transfer of electrons. तो A रू B को और B रू A को, that depends upon the material, है ना? देखिए The transfer of electron transfer of electrons the transfer of electrons depends upon covering depends upon the nature of materials clear nature of materials to materials upar nirbhar kare hala जो दीटा का मैं रबिंग करूं से दीटा मटेरियल कौन नॉट द सेम मटेरियल बट दे आर ऑफ टू डिफरेंट मटेरियल्स एवं को मटेरियल को कहा को कहा से तक हासिल है इलेक्ट्रॉन को टू को टू जीवन बर्तन देखिवा हैला तो देन इज ए ऑर्डर हैला एक्सपेरिमेंटली इट वाज फाउंड दैट देयर इज ए ऑर्डर ऑफ मटेरियल्स दैट इज नोन एज द इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज द एक्सपेरिमेंटल एविडेंस हैला फ्रॉम द एक्सपेरिमेंटल एविडेंस But from experiment, hello, it was found that there is an order of materials there is an order of materials hala called ka jae electrostatic series
एक्सपेरिमेंटल में किसी मटेरियल को नहीं कि हमें देखी चे देखा जाए ची हैला देर इज ए ऑर्डर हैला गुटे ऑर्डर अच्छे से ऑर्डर रे हमें जदी हमें कौन करिबा पिक आउट करिबा मटेरियल्स के एवं नहीं घसीबा देखिबा कौन हबो एवं से जो ऑर्डर ऑर्डर ऑफ मटेरियल्स से ऑर्डर ऑफ मेटल्स को कौन कहजे इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज ऑर्डर मींस इन ए सीक्वेंस गुटे निर्दिष्ट क्रम रे किसी मटेरियल्स को नहीं कि टेस्ट करा जाए ची एवं टेस्ट करा परे उड़े ऑर्डर दिया जाए ची जो ऑर्डर वाला में बाहर करी परिवार व्हिच वन इज़ द पॉजिटिव एंड व्हिच वन इज़ द नेगेटिव क्लियर है ना तो वर्तमान से इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज का किए दैट इज प्योर प्लानेल देन ग्लास ग्लास तब ऐसा क्या मिका तब ऐसा हुआ द प्योर प्लेनेट ग्लास मिका ओल ओल तब ऐसा सिल्क तब ऐसा कॉटन वुड है ना प्योर प्लेनेट ग्लास मिका ओल सिल्क कॉटन वुड तब ऐसा क्या ह्यूमन बॉडी नेसेसरी अंबर नेसेसरी रेसिन तब ऐसे सम मेटल्स लाइक सिल्वर कॉपर निकेल दैट सल्फर रबर बा प्लास्टिक जारी करिवो प्लास्टिक रबर दैट सेलुलॉइड एंड इबोनाइट तो दिस इज ए सीरीज यू डोंट आर हैला चेंज द ऑर्डर वन आफ्टर द प्योर फ्लानेल ग्लास माइका वूल सिल्क कॉटन वूल ह्यूमन बॉडी एम्बर रेसिन सम मेटल्स लाइक सिल्वर कॉपर निकेल सल्फर रबर यस देयर इज अदर मेटल्स देन तापर आस लगे थे तबर आस वो सेलुलॉइड एंड इबोनाइट हैला दिस आर द इलेक्ट्रोस्टैटिक ऑर्डर तो एही ऑर्डर रे हमें कौन करिया प्रथम हमें दीटा बॉडी चूज करिवा फ्रॉम द ऑर्डर वी पिक आउट टू सब्सटेंसेस हैला एंड रब वन आफ्टर अनदर प्रथम देखो पिक आउट टू सब्सटेंसेस फ्रॉम द सीरीज या पिक आउट अभी तुम कभी जेको ने सब्सटेंस को चूज करो पिक आउट टू सब्सटेंसेस फ्रॉम द सीरीज एंड रब वन ओवर अनदर एंड रब वन ओवर अनदर तले कौन देखिवा रब वन ओवर अनदर कौन देखिवा तले जोटा सीरीज रे प्रथमे थिबो The substance comes first in the series. The substance that comes first in the series is positively charged. and another becomes negatively charged clear abhi jo series diya gaya hai jo series remember this series hala ye jo series pure flannel glass mica wool silk cotton wood human body amber resin some metals and
सल्फर रबर प्लास्टिक रबर बा प्लास्टिक अदर मेटल सेलुलॉइड एनिबोलाइट तले ए जो सीरीज ते दिया गला ए सीरीज रु पिक आउट टू सब्सटेंस फ्रॉम द सीरीज ए सीरीज रु हाफाजनली आमे दीटा नबा नेकी कोन करिवा रबिंग करिया वन ओवर अनदर एवं से सीरीज रे जोटा ही प्रथमे थिबो से जो पॉजिटिव अदर इज नेगेटिव फॉर एन एग्जांपल वर्ड देखिवा हला एग्जांपल तले एग्जांपल कोन सपोज पेयर ऑफ सब्सटेंस पेयर ऑफ सब्सटेंस सब्सटेंसेस पेयर ऑफ सब्सटेंसेस हला पॉजिटिवली आउ नेगेटिवली कोटा पॉजिटिव कोटा नेगेटिव लेव फक्त देखिवा हला फर्स्ट सपोज मो पिक कली ग्लास यस ग्लास एंड माने कर मो आखी बुझी ना से ग्लास एंड से आमे तो चूज करे ग्लास और से यस बट ग्लास रोड को नहीं की आमे सिल्क का तेल घसीबा तले क्वेश्चन आला तो परीक्षा रे बता सुसी हला रे कौन से क्वेश्चन ले भाई सुसी बोलते हो इफ ए ग्लास रॉड इज रब्ड विद सिल्क क्लॉथ व्हाट टाइप ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज डेवलप्ड इन ए ग्लास एंड सिल्क क्लॉथ यस टेल मी तले कौन हो द ग्लास एंड सिल्क फाइंड आउट द ग्लास यस दिस इज द ग्लास सिल्क वेयर इज द सिल्क दिस इज द सिल्क तले व्हिच वन इज कम्स फर्स्ट ग्लास देन अगेन सिल्क तले कौन है गला तले ग्लास इज पॉजिटिव क्लियर ग्लास इज पॉजिटिव सिल्क इज नेगेटिव आमे जो दीटा को नै छे से दीटा भितरु ये सीरीज रे एटा ऑर्डर बगै छे दिस इज ऑर्डर यू चेंज द ऑर्डर तले ये ऑर्डर रे जे आगे रहिबो से अब पॉजिटिव एंड जे पछा रहबो से अब नेगेटिव काहे कि कारण सब मटेरियल मानकर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन बा बॉन्डिंग कैपेसिटी समान नो तो सेथी पाई जो गुड़ी करे इलेक्ट्रॉन लूज लैटस थिवो से माने शीघ्र पढ़ाइबे जो गुड़ी करे इलेक्ट्रॉन टाइटली बाउंड होइथिवो से माने जाई परिबे नाही तले एई जो ट्रांसफर होवा ना गुडे बॉडी दर आउट ऑफ बॉडी को ट्रांसफर होजे ना तले केतरा ट्रांसफर होबो जते बेले माने कर ए बॉडी रा इलेक्ट्रॉन जदि ए बॉडी रो एटम सहित लूज लैटस थिवो तले से शीघ्र भासी भारी आसीबो बी अपेक्षा तले सेथि पई केते बडी सब्सटेंस को लेकी एक्सपेरिमेंटली टेस्ट करा जाय छे एवं से टेस्ट टू जहां पाई से लैबोरेटरी है तो ताको हम एक सीरीज करके रखा है छे दिस इज नोन एज द इलेक्ट्रोस्टैटिक सीरीज एवं ए सीरीज रे जे प्रथमे रहइबो से वो पॉजिटिव जे नेगेटिव रहला से ना नेगेटिव हला फर्स्ट इज पॉजिटिव सेकंड हेटा ला फर्स्ट जे प्रथमे रहइबो से वो पॉजिटिव एंड सेकंड जे रहइबो से नेगेटिव not here yethi prathame second je se no series re suppose murtan dekhaili suppose bartan ame call kariba silk aur ebonite naba suppose ebonite rod aur silk bartan dekho ebonite se ta silk se ta gasiba call kariba ebonite age ase silk ka pachha ase ta ebonite positive silk negative na emne koi pariba ame or series ko diba dekho where is silk silk प्योर पैनल ग्लास मेकअप ओल स्लिक यस सिल्क के है चला दिस इज द सिल्क तापर सब्स इबोनाइट पर इज द इबोनाइट तले कॉटन वुड ह्यूमन बॉडी अंबर रेसिन सम मेटल्स सल्फर रबर अदर मेटल सेलुलॉइड इबोनाइट यस इबोनाइट हियर इज द इबोनाइट वी गेट द टू मेटल्स हमारा टू गो मेटल्स इबोनाइट एंड सिल्क तले क्या आगे रहला सिल्क तले सिल्क बिकम्स पॉजिटिव and ebonite is negative here ebonite negative hala suppose we dry hair out comb plastic comb hala acha dry hair and comb ame jadi kon kariba sukhila bala re munda re kon kariba पक्का प्लास्टिक कम को कौन करिबा रबिंग करिबा कोने हेबा हला तले कोन देखो तले प्रथम छि ड्राई हेयर कम ड्राई हेयर कम कम मीन के प्लास्टिक कम नॉट एनी अदर मेटल्स कम प्लास्टिक कम तले बर्तन देखो आगे ड्राई हेयर वेयर इज द ड्राई हेयर यस हेयर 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 कैन नाइट यस हेयर इज देयर
Where? Here means? Chutti. Lomo. Whatever you can tell me. Fior or Pranel. You would go suka se here. Tale. Past. And com. Com means plastic. Rubber. This. Tala ke kare la? Fior or Pranel. Fior or Pranel. Abe koi pare. Lomo. Bado. Jaha koi pare. Hala. Tale yodi gale. Tale kya nasra kye? Na dry hair. And second nasra kye? Com, plastic com. Hey, so like dry hair becomes positive, com becomes negative. Clear? Second, that our example like what? Suppose human body and same thing, I mean our conduct, manakara, nalli, ebonite rod, but glass rod, hello? Glass rod, hello? Human body out a glass rod. I'm over the human body with a upper and even a glass rod. Tell Kono. Yes. Where is the human body? Human body is here. Pratan the car glass. Yes. But a little see? A little search the pure planted glass. Yes, glass actually. Fast glass. Mica, wool, silk, cotton, wood. Human body. Actually, human body. Then I can give a glass. Then glass is positive, human body is a negative. Clear? Human body is a negative. Hello? Next. Suppose, I mean, our glass rod and resin. Glass rod and resin. Suppose, I mean, you have glass rod, glass and resin. Resin is just material, just like a yellow silk type material, resin. Tale glass rod and resin. Tale kono such glass. Resin, this. Tale kya pasta chi glass. Tale glass and resin. Second. Hey. Clear? Suppose I'm going to work amber and silk. Amber and silk. Amber or silk. Dekho. Pure planet glass, mica, wool, silk. Silk is a fast. Silk. Tapra is a amber, second. Amber. Clear. So, ehi paribhavare, amme, kon kari paribhavar, jekkone si dita body ko pick out paribhavar from the series, and tekwa ame nahi kibar ghasibar, ghasile kon hobo, GS series रे प्रथम में रही बो, CA कौन करी बो, electron दबो, एवं जे second रे रही बो, CA electron receive करी बो, एवं जे दबो, CA वो positively charge, जे दबो, CA ला negatively charge, clear? तले एठा ला मगर कर, charging by friction, clear? तले में friction दरे कौन चले, the two uncharged bodies gets charged, friction दरे कौन अब, दीटा uncharged body कौन है जीवो, gets charged, हला एवं से जो दीटा बॉडी चार्ज ला से दीटा की प्रकार चार्ज हेबे ऑपोजिटली चार्ज जे दबो से अब पॉजिटिव चार्ज जे नबो से अब नेगेटिव चार्ज क्लियर नला वाला सब वाले पे नेगेटिव माने रखबो जे सब वाले नउ छी से बैंकरप से सब वाले पे नेगेटिव और देला वाला जे डोनर हला और नला वाला के एक्सेप्टर जे डोनेट कर छी से अब पॉजिटिव और जे एक्सेप्ट कर छी से अब नेगेटिव क्लियर नेक्स्ट तो ये नाम होतला चार्जिंग बाय फ्रिक्शन तो फ्रिक्शन रे केमिति चार्ज हो छी ना गोटे बॉडी रु अन्य गोटे बॉडी को चार्ज दउ छी हला यू ऑलवेज रिमेंबर दैट हमें जे तरह फ्रिक्शन करिबा सब वाले पाए माने रखिबा दिदा इंसुलेटिंग बॉडी हुआ हला नेक्स्ट आंजिबा चार्ज बाय कंडक्शन charge by conduction. Charge by conduction. Clear? But what do you mean? Charge by conduction. Conduction like empty charge of the conduction conduct. It is a process of charging. Conduction it is a process of charging. Process of charging in which
आमे कौन करिया जाउछे आमे गुटे न्यूट्रॉन बॉडी अनुसार बॉडी को चार्ज करिया जाउछे ना तो इट इज अ प्रोसेस इन व्हिच आन अनचार्ज्ड बॉडी सेटला 2 एटला आन अनचार्ज्ड बॉडी अन अनचार्ज्ड बॉडी हला इट इज अ प्रोसेस ऑफ चार्जिंग इन व्हिच an uncharged body comes contact to a charged body hala it is a process of a charging in which an uncharged body comes in contact to a charged body ame jode charged body soito uncharged body ta ke टच कर दो फिजिकली कांटेक्ट जुड़ी दबा ताले कॉलेज बेटे चार्ज है जो के चार्ज हबो अनचार्ज बॉडी चार्ज हबो हला सपोज दिस इज योर चार्ज बॉडी एटा ला के चार्ज एवं दिस इज योर अनचार्ज अनचार्ज कॉल करिया तू आनी को जुड़ दबा दे हला सेकंड केस से कॉल करले एको को कॉल करले जुड़ी दे सो दिस इज ए and this is B, and A of contact. Touch. So, like what is your D? It gets charged. And like what? Charged. And what is your? Gets charged. Charged is gala. The big question is, why the uncharged body gets charged, and what kind of charge by electricity is developed? Clear? तो लगता है दिखा रहा कहीं की चार्ज है ला कौन पाइंट चार्ज है ला कंडक्टिंग द्वारा अनचार्ज बड़ी कहीं की चार्ज है ला बिकॉज़ इट इज़ द शेयरिंग ऑफ़ अ चार्ज ऑफ़ द अनचार्ज बड़ी है ला ताले अनचार्ज बड़ी गेट्स चार्ज ड्यू टू द शेयर of a charge of kahara charged body of a charged body clear share of a charge of charged body ye jo charge body jo charge thila se kon kala ko share kala de dena share kala tal jaha pra ida kon hai gala charge hai gala bujhela par me example mane kara ethi thila 10 ta proton 10 ta electron सॉरी 10 टा प्रोटॉन मॉलिक्यूल एटी थिला 4 टा इलेक्ट्रॉन 10 टा प्रोटॉन 4 टा इलेक्ट्रॉन तले चार्ज कर दे एटा गेला प्लस 10 ई एटा गेला माइनस 4 ई तले प्लस 6 ई तले ए बॉडी रा चार्ज हे गेला प्लस 6 ई कारण गुटे इलेक्ट्रॉन रा चार्ज हला माइनस ई गुटे प्रोटॉन रा चार्ज हला प्लस ई नेक्स्ट ए बॉडी रा माने कर केते राची 4 ई प्रोटॉन एंड 4 ई इलेक्ट्रॉन तले केते गेला तले कोणीय प्रोटॉन ला प्लस 10 ई अब कोणीय इलेक्ट्रॉन ला माइनस 10 20 हला तल के दे गेला जीरो अनचार्ज क्लियर एबे कोन करिया में आपन के आधे टच कर देले कोन हे गेला रो देखो 10 प्रोटॉन प्लस एठी के दे देला कोणीय प्रोटॉन के दे गेला 30 प्रोटॉन एठी के दे छि 4 इलेक्ट्रॉन प्लस एठी के दे छि कोणीय इलेक्ट्रॉन के दे गेला तल 24 इलेक्ट्रॉन तल एठी के दे गेला तल प्लस 30 माइनस 24 कते गेला माइनस प्लस 6 गेला हला ने से सेति की तले टोटल बॉडी चार्ज कते तले टोटल ए ओ बी रहला कते चार्ज ना प्लस 6 ई थिला कते रो से प्लस 6 ई तमन एठी जति के चार्ज थिला ए उभय बॉडी बेसिक सेति के चार्ज ता माने क तले ए बी सहित शेयरिंग करै छी चार्ज को नै के शेयरिंग करै छी तले थेला अनचार्ज्ड बॉडी गेट्स चार्ज ड्यू टू द शेयर ऑफ चार्जेस ऑफ द चार्ज्ड बॉडी क्लियर नेक्स्ट जदी भी शेयर कला यस जदी शेयर कला तले बता टोटल ए ऑफ बी कोन हे गेला पॉजिटिवली चार्ज तले गॉट कोन हे गेला बी ना बी रा चार्ज कोन इज वो पॉजिटिव हला तब द बी बट अनचार्ज्ड बॉडी गेट्स चार्ज बाय सेम चार्ज ऑफ द कार चार्ज तल अनचार्ज बॉडी हला गेट्स चार्ज बाय सेम चार्ज एज चार्ज्ड बॉडी चार्ज
ताल चार्ज बढ़ी जदि पॉजिटिव थिबो अनचार्ज हेजबो पॉजिटिव चार्ज बढ़ी जदि नेगेटिव हेथिबो अनचार्ज बढ़ी हेजबो नेगेटिव अर्थात हमें जतरो दिगा तार को जोडुचे हला एपोट तार पड जोड देला ताल एपोट जदि लीक होया हेथिबो ताल एपोट हे भी लीक होया ताल एपोट करंट नसले बेडी भी करंट जिवो ताल अर्थात व्हेन द टू बॉडीज आर इन कांटेक्ट ताल कोन जिवो द गेट्स चार्ज हला तो अनचार्ज बॉडी गेट्स चार्ज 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 टच सिमिलर टू बॉडी कौन करिवे रिपेल काई रिपेल करिवे ये भी पॉजिटिव अछि त कोन हो रिपेल त हम देखिबा त आफ्टर कंडक्शन टू बॉडीज रिपेल मोस्ट इंपोर्टेंट टू बॉडीज रिपेल After friction, two bodies attract. After conduction, two bodies repel. Why two bodies repel? Because they are of same charge. Positive, negative. हैला? तो जैसे वो हमें बताना था, suppose ये जो एक current है, suppose ये जगह एक current है, हमें इधर हाथों बाहर उसे तल कौन है? फटक के हाथों बाहर जाए, कहीं बाहर जाए? क्या repulsion? ये repulsion. तो केमिति आमे गुटे अनचार्ज बॉडी को कोन करछे चार्जिंग करूछे कासे त गुटे चार्ज बॉडी सहित जदि हम तरे डिफरेंस देखिबा बाय फ्रिक्शन एंड बाय कंडक्शन भितरे व्हाट आर द डिफरेंस फ्रिक्शन रे वी नीड टू अनचार्ज बॉडी कंडक्शन ले वन इज चार्ज अनदर इज अनचार्ज सेकंड थिंग फ्रिक्शन ले वन इज रबिंग ओवर अनदर कंडक्शन ले वन इज टच्ड विथ अनदर नेक्स्ट फ्रिक्शन रे There is a transfer of electron from one body to another. Conduction le, kon hochi? Share of a charge. Then friction re, after friction, tale ka ba friction le kon hai gala? Both bodies are opposite charge. Kintu ethi conduction re, both the bodies of a same charge. Next friction re, after friction, two bodies attract. Conduction le kon hai? After conduction, two bodies repel. Clear? Then next class we'll see the next type of inductor charging that is known as bi induction the third kind of charging that is known as the bi induction so how a uncharged body gets charged by induction that I'll see in next class clear thank you to all